This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nazreen program live wire and focus mein main hoon aapka mezban Dr. Athar Ahmed. آج ہم نے موضوع جو چنا ہے آپ کو آپ کے ساتھ گفتگو کرنے کا وہ ہے کموڈٹی مارکیٹ ان پاکستان چند لمحوں میں ہمارے آج مہمان بھی تشریف فرما ہوں گے اور آپ ان کی گفتگو سن سکیں گے اس پروگرام کی شروعات سے پہلے میں ایک بات آپ سے واضح کر دوں کہ کاروبار کے موضوعات تو بہت سارے مختلف ہیں لیکن ایک چیز اوورال ہوتی ہے منحیث القوم ایک ہمیں کچھ چیز کی عادتیں ہونی چاہیے جس کا فقدان ہے ہمارے پاس کہ اب اگر ہم دیکھیں ایک طریقے سے تو الحمدللہ دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ بہتری تو ہر چیز میں آ رہی ہے ہر شعبے میں آ رہی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے آنے والے وقتوں میں جس طرح سے تمام لوگوں کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ العزیز پاکستان کا مستقبل بہت تابناک ہے اور بہت اچھا ہے جس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن بے شمار نعمتوں سے اس ملک کو نوازا ہے ان تمام نعمتوں میں اگر ہم کہیں کہ سب سے بڑی ترین نعمت جو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو نوازی ہے وہ ہے پاکستان کی افرادی قوت کہ پاکستان کی افرادی قوت میں اگر ہم دیکھیں کہ ہم دیکھیں ہر چیز میں منفی سوچ تو رکھتے ہیں یہ ہو گیا یہ ایسے ہو گیا یہ ہو گیا اس نے ایسا کر دیا اس نے ایسے کر دیا اس نے وہ اپنا کام نہیں کیا لیکن اگر ہم کسی چیز کا مثبت پہلو تلاش کرنا شروع کریں تو وہ بھی بہت کچھ ہمیں الحمدللہ ملے گا لیکن ہماری عادتیں اس طرح ہو گئی ہیں کہ مثبت پہلو کی طرف ہماری نظر بعد میں جاتی ہے منفی پہلو پر ہماری نظر پہلے جاتی ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو دنیا میں کس قدر لوگوں کے مسائل ہیں اور ان مسائل میں رہتے ہوئے وہ گزر رہے ہیں ہم بیشتر دنیا کے ممالک میں دیکھیں آبادی کا بیشتر حصہ تو وہ ہے جو ضعیف العمر لوگوں پر مشتمل ہے ان کے مسائل بھی ہیں ان کا میڈیکل کیئر بھی ہے لیکن قوم برداشت کر رہی ہے کام کر رہی ہے نیچرل ریسورسز کی بات کریں بہت سارے ممالک ڈیپینڈنٹ ہیں دوسرے ملکوں میں سی پورٹس ایک نہیں تین ہیں ان تین میں سے ایک تو وہ ہے جو دنیا کا سب سے گہرا ترین ہے اب یہ کس قیمت پر ہمیں ملا کچھ قیمت پر نہیں ملا قدرت نے عطیہ خداوندی ہے یہ ہمارے پاس تو اگر ہم یہ دیکھیں کہ یہ چیزیں ہمارے پاس جب اللہ تعالیٰ دے رہا ہے اور بلا قیمت دے رہا ہے تو اب اس سے فیضیاب ہونا یہ تو ہمارا کام ہے نا اب یہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں پلیٹ میں کھانا ڈال کر نوالے بنا کر تو نہیں دے گا نا یہ تو کام ہمارا اپنا ہے کہ خدا کی دیوی نعمتوں کو افیکٹیو یوٹیلائزیشن کر کے اس کا آپٹیمم یوٹیلائزیشن کر کے ہم اپنے لیے بنی نوع انسانیت کے لیے بہترین سے بہترین وسائل جمع کریں اور ان کو انسان کے لیے استعمال کر کے ایک اپ لفٹنگ آف اسٹینڈرڈ کریں ہم اب اگر پاکستان کی دولت کو شمار کرنا شروع کیا جائے تو ہماری یہ کہ یہ چیز ہے بدقسمتی ہے کہ ڈسپائٹ آف ہیونگ آل دوز تھنگس اویلیبل ایٹ اور ڈسپوزل کہ ہم کو اس کا استعمال کا صحیح طریقہ نہیں پتا کہ اگر ہم پیسے کو تجوری میں رکھیں تو پیسہ وہی پیسہ ہے ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے اسی پیسے کو ہم بینکس میں یا سرمایہ کاری کر کے روٹیشن میں لگائیں تو بڑھتا پھلتا پھولتا رہتا ہے اور یہی پیسہ پھر اوروں کے بھی کام آتا ہے یعنی پیسہ ایک ہی ہے لیکن وہ روٹیشن میں رہ کر مختلف لوگوں کے کام کرتا رہتا ہے ان کی زندگی میں اپ لفٹنگ کرتا رہتا ہے اور آگے بڑھتا رہتا ہے تو اس طریقے سے پیسے کی سرکولیشن جو ہے یہ بنی نوع انسانیت کے اسٹینڈرڈ کی اپ لفٹنگ کرتی ہے اگر ہم دیکھیں تو ایک ہم تنخواہ لیتے ہیں اپنے بچوں کی فیس دیتے ہیں تو پھر وہ بچے جس اسکول میں فیس دیتے ہیں ان کے اساتذہ کی تنخواہ ملتی ہے پھر ان کے بعد پیسہ خرچ کرنا شروع کرتے ہیں تو اس طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو پیسہ روٹیشن کی وجہ سے بڑھتا رہتا ہے اور بہت سارے لوگوں کے کام آتا رہتا ہے لیکن بدقسمتی یہی ہے کہ آج ہی کے اخبار میں میں نے یہ پڑھا ہے کہ ویکلی جو ریویو آتا ہے فائنانشل تو اس میں یہ ہے کہ پاکستان میں بینکس
کو استعمال کرنے والوں کی تعداد 13% ہے یعنی 87% لوگ وہ ہیں جو بینک سے فائدہ نہیں اٹھاتے اچھا ان 13% لوگوں میں وہ بھی لوگ شامل ہیں جن کے ایک نہیں کئی کئی اکاؤنٹ ہیں اب اس طرح کا ہوتا ہے نا کہ بھئی آج میں یہاں ملازمت کر رہا تھا تو میری تنخواہ یہاں آتی تھی تو لہٰذا میں نے اس کمپنی کا جس بینک میں اکاؤنٹ ہے وہاں پر اکاؤنٹ کھول لیا کل کو میری نوکری بدل گئی میں نے دوسری جگہ اکاؤنٹ کھول لیا پھر میں نے اپنا گھر بدل لیا اور وہاں پہ میں نے اپنا اکاؤنٹ کھول لیا تو ان 13% میں وہ بھی لوگ موجود ہیں کہ جن کے بہت سارے اکاؤنٹ ہیں تو اگر اس کو اگر منع کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ 8-9% سے زیادہ لوگوں کے پاس اکاؤنٹ نہیں ہے تو آج ہم اس فائنانشیل روٹیشن پر اور اس کموڈیٹی مارکیٹ پر بات کریں گے اور آج ہمارے درمیان مہمان جو موجود ہیں آپ سے تعارف کرا دیں ہمارے درمیان موجود ہیں جناب ایس این مہنتی صاحب چیف ایگزیکٹو آفیسر عارف حبیب کموڈیٹیز سر سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے اور اپنی مصروفیت میں سے ٹائم نکالا جیسے میں نے اپنے تعارفی کلمات میں کہا ہے کہ پیسہ تو سر پیسہ ہے خالی تجوری میں پیسہ پڑے رہنا کوئی کام کی بات نہیں ہے پیسہ روٹیشن میں آتا ہے مارکیٹ میں آتا ہے تو پھر پیسے سے پیسہ بڑھتا ہے اور اس طرح سے خوشحالی کا دور شروع ہوتا ہے تو آپ تو ماشاء اللہ سے ایکسپرٹ ہیں کموڈیٹی مارکیٹ کے تو اگر آپ سے میں یہ سب سے پہلے ہی میں سوال کروں کہ ایک ہمارے ویورس کو آپ یہ بتائیے کہ یہ اوور آل یہ کموڈیٹی مارکیٹ ہے کیا چیز کہ ایک بات سے ایسے لگتا ہے یہ کہ تھوڑی سی ایک ایسی ایکسپرٹ چیز ہے کہ یہ ہر آدمی اس سے واقف نہیں ہے تو یہ جنرلی کموڈیٹی مارکیٹ ہے کیا پہلے تو یہ دیکھیں یہ جو ہے پلیٹ فارم پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج کا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کو اون کرتا ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج ایکسچینج جب آ جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ جتنی بھی جو ٹریڈز ہوتی ہیں کاروبار جو ہوتا ہے وہ ایکسچینج کے روٹ کے اندر جو ہے کموڈیٹی لنکڈ سارا جو ہے وہ روٹ کرتا ہے اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے اس کے اندر جو پروڈکٹس ہوتے ہیں وہ کچھ ایسے پروڈکٹس ہوتے ہیں جو پوری دنیا میں جو ہے وہ ٹریڈ ہو رہے ہوتے ہیں تو مور اور لیس جو اس کا لنک ہوتا ہے جو پرائسیز کا وہ پوری دنیا کی پرائسیز کے ساتھ جو ہے وہ لنک ہوتا ہے اور سرٹنلی پاکستان ایک ایگریگیشن اکانومی ہے تو اس کے اندر جو ہے مختلف قسم کی جو ہے وہ کموڈیٹیز گرو بھی ہوتی ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کی فیوچر ٹریڈنگ بھی جو ہے وہ ہوتی ہے کیونکہ ظاہر ہے ایسی کموڈیٹیز جو اس وقت اویلیبل نہیں ہوں اور ظاہر اس ڈیریویٹیو انسٹرومنٹس ہوں جس طرح سے فیوچرز کہلاتے ہیں وہ اس مارکیٹ کے اندر ٹریڈ ہوتے ہیں جس میں گولڈ ہو گیا سلور ہو گیا آئل ہو گیا اس کے علاوہ جو ہے وہ کیا کیا چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں شوگر ہو گیا اور یو سی تو یہ کوئی مختلف قسم کی اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسی کموڈیٹیز کے لنکڈ میں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ کرنسیز بھی جو ہے اس مارکیٹ کے اندر ٹریڈ کر جاتی ہیں اور کرنسیز ظاہر ہے جو انٹرنیشنل کرنسیز جو پوری دنیا میں جو ہے جو بیسس بنتی ہیں فیوچر ٹریڈ کا وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو کرنسیز ہیں وہ اسپاٹ کے اندر لسٹڈ اس ایکسچینج کے اندر ہیں سر دیکھیں پہلے تو کرنسیز ہوتی تھیں ڈیش مارک ہوتا تھا سوئس فرینک ہوتا تھا فرینچ فرینک ہوتا تھا اب تو یورو ہے سارا تو ٹھیک ہے برٹش پاؤنڈ سٹرلنگ پہلے بھی الگ تھا اب تو خیر ویسے ہی یورپین یونین سے وہ الگ ہو گیا تو اب صرف یورو میں ہوتی ہے کرنسی اگر ہم دیکھا جائے تو یورپین کنٹریز کی کرنسی میں دیکھیے کرنسیز تو تمام کرنسیز جو ہیں مارکیٹس کے اندر ٹریڈ ہوتی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹس میں لوکلی جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ 6 کرنسیز جو ہیں وہ اس وقت ٹریڈ ہو رہی ہیں جس میں کینیڈین ڈالر آسٹریلین ڈالر یورو یو نو برٹش پاؤنڈ سوئس فرینک یہ جاپنیز ین یہ کرنسیز جو ہیں وہ شامل ہیں جو اس ایکسچینج کے اندر ٹریڈ ہوتی ہیں لوکلی اور ظاہر ہے ان کی جو پیمنٹ ہے جتنی بھی پروفٹس ہوتے ہیں وہ سارے روپیز کے اندر جو ہے وہ کیلکولیٹ ہوتے ہیں اچھا یہ اگر ہم دیکھیں تو ایک کس طریقے سے اس مارکیٹ میں انویسٹ کیا جاتا ہے دیکھیں اس کے لیے تو آپ کو ایک بروکر کو جو ہے وہ بروکر کی خدمات لینی پڑتی ہیں جی بالکل اس کو جو ہے وہ اگر آپ اپروچ کریں گے تو وہاں پہ جو ہے وہ آپ کی جو کچھ ڈیٹیلز ہیں این آئی سی کی اور پھر اس کے علاوہ جو آپ کی بینکنگ ڈیٹیلز ہیں وہ لے کر جو ہے وہ آپ کا جو ہے اسپیسیفک ایک یونیک آئیڈینٹیفیکیشن نمبر جو ہے وہ
निकाला जाता है और यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर की बेसिस पर जो है जब आपको कुछ अकाउंट कोड्स दिए जाते हैं तो फिर आप ऑनलाइन जो है वो अपने अकाउंट के अंदर जो है बाइंग एंड सेलिंग इन यू नो कमोडिटीज़ के अंदर प्रोडक्ट्स के अंदर कर सकते हैं. आपको अप्रोच करने की ज़रूरत नहीं है ब्रोकर को, आपको कुछ पासवर्ड्स रिसीव हो जाते हैं और आप ऑनलाइन जो है वो अपनी बाइंग एंड सेलिंग जो है वो इन प्रोडक्ट्स ही करते हैं. सर ये मतलब अगर कोई इसमें मीडियम या स्मॉल इन्वेस्टमेंट के साथ दाखिल होना चाहे तो क्या प्री रिक्विजिट उसकी क्या होगी कि वो किसी ब्रोकर को अपॉइंट करे या नहीं तो कोई ख़ुद उसकी पहले ट्रेनिंग ले, किस तरीके से वो इस मार्केट में आएगा और उसे किस तरह से मालूम चलेगा, ये कौन गाइड करेगा उसे कि कौन सी कमोडिटी प्रोग्रेसिव है, कौन सी नीचे की तरफ जा रही है? जी हाँ, जो इसकी गाइडेंस है ये मर्केंटाइल एक्सचेंज खुद भी प्रोवाइड करता है और फिर इसके अलावा ब्रोकर खुद भी प्रोवाइड करता है. बट स्क्रीन काफ़ी आसान है कि एक बार आप जो है वेबसाइट पर चले जाएं और अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल दें तो उसके बाद अगर आपको कोई चीज़ परचेज करनी है तो सिंपल एक बाय एंड सेल के ऑर्डर्स जो हैं वो जनरेट हो सकते हैं और वहाँ पे विंडोज़ जो हैं वो मौजूद हैं जिसको आप क्लिक करते हैं तो आपके पास बाय ऑप्शन आ जाता है. इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में की जाती है वो तो 10 रुपये से स्टार्ट हो सकती है और इस मार्केट के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो 40-45 रुपये जो है वो गोल्ड अगर आप परचेज करें तो उस वैल्यू से जो है वो आप इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट कर सकते हैं और फिर ये यू नो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो अनलिमिटेड है. आप मतलब एक पर्टिकुलर अकाउंट में अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ यू नो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि ब्रोकर की जो कैपेसिटी होती है उससे डिपेंड करता है कि वो मैक्सिमम कितना आपको परचेस करने की जो है वो इजाज़त देता है. सर ये जो कमोडिटी ट्रेडिंग पाकिस्तान में होती है तो इसमें फिज़िकल डिलीवरी का तो गालिबन कोई सिलसिला नहीं होता कि सिर्फ यू विल हैव टू टेक बाइंग पोजीशन और सेलिंग पोजीशन, क्या यही है? या देखें कमोडिटी ट्रेडिंग जब होती है तो उसके अंदर आपके पास कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं कुछ स्पॉट के और कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं आपके पास फ्यूचर के. जो स्पॉट कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं सर्टनली उसमें डिलीवरी होती है. जैसे अगर आपने कॉटन यू नो स्पॉट ख़रीद लिया या फॉर एग्जांपल आपने गोल्ड स्पॉट ख़रीद लिया या फिर आपने जो है स्पाइसेस कुछ स्पॉट के अंदर ख़रीद ली तो वो डिलीवरी जो है उसका मैकेनिज्म एक वेयरहाउसिंग रिसीट के थ्रू जो है वो आपको यू नो मैसर होता है जिसमें इंस्टीट्यूशन पार्टिसिपेट यू नो करते हैं. म्यूचुअल फंड्स जो हैं वो गोल्ड यू नो परचेज करते हैं, उनको गोल्ड जो है वो फिज़िकल फॉर्म में मिलता है. इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो स्पाइसेस कुछ इंस्टीट्यूशंस स्पाइसेस परचेज करते हैं उनको फिज़िकल फॉर्म में मिलता है. तो फिज़िकल फॉर्म के अंदर जो है वो कमोडिटीज़ जो हैं इस वक्त मौजूद हैं और फिर इसके अलावा फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स भी जो हैं वो हैं जिसके अंदर आप गोल्ड के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, इसके अलावा ऑयल के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, सिल्वर के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, कॉपर के हैं. तो बहुत सारी ऐसी कमोडिटीज़ हैं जहाँ पे ट्रेडिंग हम देखते हैं कि इन्वेस्टर्स अपनी करते हैं और जाहिर है वो फ्यूचर्स के अंदर करते हैं तो लिहाजा उसके अंदर यू नो फिज़िकल कमोडिटी की डिलीवरी नहीं होती. अच्छा से एक टोटल रॉ बगैर किसी एक्सपीरियंस के सिर्फ उसके पास सरमायाकारी करने के लिए पैसा है, वो इस मार्केट में एंटर होना चाहता है तो उसको क्या कुछ करना पड़ेगा? पहले सीखे कुछ वो किसी से काम ये, या कोई गाइडलाइन हासिल करे, या उसको मतलब हु इज़ देयर टू गाइड हिम? देखिए सबसे पहले तो जब वो ब्रोकर के पास आएगा ना तो ब्रोकर उसका अकाउंट जो है वो की रिक्वेस्ट जो है वो जनरेट करेगा नेशनल क्लियरिंग सिस्टम के अंदर. तो अगर उसकी अकाउंट यू नो अगर NIC उसका प्रॉपर है और उसका नाम प्रॉपर है और वो प्रॉपर नादरा से रजिस्टर्ड है तो उसको एक यूनिक जो है वो नंबर ID दी जाएगी. उस ID को वो वेबसाइट पर जाकर जब डालेगा तो और पासवर्ड जो है वहाँ पर उसको जो मिला हुआ होगा उसके ईमेल पे वो पासवर्ड जब डालेगा तो वो स्क्रीन जो है उसके सामने आ जाएगी. जब वो स्क्रीन उसके सामने आएगी तो ऑप्शंस काफ़ी सिंपल हैं, सामने बाय के ऑप्शंस हैं और सेल के ऑप्शंस हैं. तो वो अगर एक पर्टिकुलर कमोडिटी बाय करता है तो जाहिर उसके अंदर उसकी पोजीशन उसके अंदर आ जाएगी और उसके जो जितनी भी डिटेल है अकाउंटिंग डिटेल है वो सारी की सारी जो है उसके लिए वहीं पे स्क्रीन पे अवेलेबल होती है सर्टेन ऑप्शंस के साथ. तो जाहिर उसको सबसे पहले तो ब्रोकर के पास आना है और ब्रोकर के पास जब वो आएगा तो ब्रोकर उसको स्क्रीन पर ख़ुद अपने हाथों से लेके जाएगा. ब्रोकरेज हाउस जब वो सिलेक्ट करता है एक नया इन्वेस्टर तो वो कौन से फैक्टर्स होने चाहिए जो एक पोटेंशियल इन्वेस्टर देखे कि ये ब्रोकरेज हाउस से मैं खिदमत हासिल करूं या इनसे करूं?
देखिए वो सबसे पहले तो इन्वेस्टर को जो है वो ये चीज़ देखनी चाहिए कि जो ब्रोकरेज का जो प्रोफाइल है, जो हिस्ट्री है, ये ब्रोकरेज की जो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ है वो उसको अपॉर्चुनिटी दे के अगर एग्ज़िट वो करता है या सेल करता है अपनी इन्वेस्टमेंट को, तो वो पैसे उसी ब्रोकर से लेके जा सके जहाँ पर वो इस वक्त इन्वेस्टमेंट यू नो इनिशिएट कर रहा है। तो मर्केंटाइल एक्सचेंज के अंदर तो हमने देखा है कि ये एक यू नो इसके अंदर ब्रोकर की कुछ कैटेगरीज़ हैं, लार्ज ब्रोकर्स हैं, स्मॉल ब्रोकर्स हैं। तो जो हमारा ब्रोकरेज है वो सर्टनली वो सबसे बड़ा ब्रोकरेज है, उसके पास 30-40% जो है वो मर्केंटाइल एक्सचेंज के क्लाइंट्स हमारे पास जो है वो ट्रेड करते हैं। तो लिहाजा वो मर्केंटाइल एक्सचेंज से भी पूछ सकता है, और वैसे जनरली जो है मार्केट के अंदर एक प्रोफाइल यू नो जो ब्रोकरेजेस रखते हैं वो काफ़ी मशहूर हैं, बड़े नाम हैं, तो उन बड़े नामों की तरफ अगर वो आते हैं तो उसमें सर्टनली उनकी जो इन्वेस्टमेंट है उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो रहती है, और फिर सर्टनली उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो एक लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव के साथ वो इस एक्सचेंज के अंदर कर सकते हैं। सर एक अप्रोक्सीमेटली कितने ब्रोकरेज हाउस काम कर रहे होंगे इस वक्त पाकिस्तान में? देखिए इस वक्त तो 400 ब्रोकर जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं मर्केंटाइल एक्सचेंज के अंदर जो है वो इस एक्टिविटी में, बट ज़ाहिर है टॉप ब्रोकर जो है वो आर एफ बी इस वक्त जो है वो हम ट्रेड कर रहे हैं, सबसे बड़ी डेटा बेस है। तो आई बिलीव कि वो अगर वो एक्सचेंज से पता लगाएं या वो फिर डायरेक्टली हमें अप्रोच करें तो उनको गाइडेंस की दी जा सकती है। सर ये क्या ये हकीकत है कि ये अर्ली 90s में ये ब्रोकरेज हाउस का सिलसिला शुरू हुआ था, और उस ज़माने में बहुत सारे ये हांगकॉन्ग के आए थे यहाँ पे ब्रोकरेज हाउसेस, और फिर जिनके साथ काफ़ी बुरा सलूक हुआ, कहा जाता है कि वो लीगलाइज नहीं थे, फिर छापे पड़े और बहुत कुछ चीज़ें होती रहीं, फिर उसके बाद फिर ये क्या प्रोसेस रहा इसका ये अर्ली 90s से लेकर अगर हम 2017 तक देखें तो? देखिए इस वक्त तो जो है पोजीशन मर्केंटाइल एक्सचेंज के जो मेंबर्स हैं वो ज़ाहिर है वो लीगली जो है इसको ट्रेड कर सकते हैं मर्केंटाइल एक्सचेंज की स्क्रीन पे, वो एजेंट्स भी अपॉइंट कर सकते हैं, ऑफिसेज ब्रांचेज वगैरह जो है वो अपनी पूरे थ्रू आउट पाकिस्तान कैरी कर सकते हैं, और उनके पास लाइसेंस होता है फ्रॉम द पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंजेस की तरफ, पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज जिसको रेगुलेट करता है SEC, तो रेगुलेटेड जो पाकिस्तान के अंदर एंटिटी है वो तो पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज है, और फिर सर्टनली वहाँ पर उसके जो ब्रोकर्स होते हैं जैसे आरएफबी कमोडिटीज एक ब्रोकर है, तो वो ब्रोकर जो है वो एक कॉर्पोरेट मेंबर की सूरत के अंदर जो है इन्वेस्टर्स के पास के सामने आता है, और फिर जाहिर है वो ब्रोकरेजेस जो कि लीगल नहीं है वो भी पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट करते हैं, बट उसमें ख़तरा लगा रहता है कि जो है लीगल एक्शन जो है उनके खिलाफ या वहाँ पर छापे नहीं पड़ जाएँ, तो आई बिलीव कि वहाँ पर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो हैं उनका रोल बढ़ जाता है कि जो भी पाकिस्तान के अंदर ब्रोकरेज सर्विसेज ऑफर करता है वो रेगुलेटेड हो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन से, और अगर वो रेगुलेटेड नहीं होता तो उसमें जो है वो आपको जेल टर्म्स भी इम्प्रिजनमेंट भी है, और इसके अलावा जो है वो पेनल्टीज़ भी हैं कैश पेनल्टीज़, तो लोग अवॉइड करते हैं कि ऐसे ब्रोकरेजेस नहीं वो ऑपरेट करें जो ग्रे एरिया के अंदर जो है वो ऑपरेट कर रहे हैं। सर ये जो आपके रेगुलेटर्स हैं ये कितना इंश्योर करते हैं कि इन्वेस्टर्स की सिक्योरिटी के लिए, कि इन्वेस्टमेंट के फंड्स की सिक्योरिटी के लिए? एक तो देखिए ना बाइंग सेलिंग डिसीजन तो इन्वेस्टर का अपना है कि अगर मेरा कोई फैसला गलत हुआ तो मेरे पोजीशन लॉस में चली गई, इतना तो मुझे मालूम है तभी तो मैं मार्केट में एंटर हो रहा हूँ, लेकिन मेरी मालूमात कोई हतमी तो नहीं है, वो गलत भी हो सकती है, या इवन ब्रोकर की भी मालूमात गलत हो सकती है, कभी मार्केट एडवर्स भी जा सकती है, बैनुलअक्वामी जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होता है तो जिसकी वजह से भी मार्केट एडवर्स जाती है, तो कोई वो इसको कर सकते हैं? तो मैं आपका इसे इस सवाल का जवाब मैं चाहूँगा, यहाँ वक्त हुआ एक मुख्तसर से ब्रेक का, इस ब्रेक के बाद मैं आपसे जवाब लूँगा कि ऐसी सिचुएशन में आपके रेगुलेटर का क्या काम होता है, मैं जवाब आपसे ब्रेक के बाद लूँगा। नाज़रीन आप गुफ्तगू सुन रहे हैं जनाब एहसन मेहनती साहब की, यहाँ वक्त हुआ एक मुख्तसर से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन प्रोग्राम लाइव वायर इन फोकस में दोबारा खुश आमदीद, हम अपनी बातचीत का सिलसिला जनाब एहसन मेहनती साहब से वहीं से शुरू करेंगे जहां से हमारा सिलसिला मुनक़ते हुआ था। एहसन साहब ब्रेक पर जाने से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि रेगुलेटरी बॉडी किस तरह से इंश्योर करती है कि इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को सेफ गार्ड के लिए। देखिए आई थिंक रेगुलेटर्स जो हैं वो उनकी जो रेगुलर ऑडिट का जो प्रोसेस है उसने काफ़ी ज़्यादा डेलीगेशन जो है मर्केंटाइल एक्सचेंज को इस वक्त दिया हुआ है, जिसके अंदर हमारे पास सिस्टम ऑडिट्स जो हैं उसकी रिक्वायरमेंट है एनुअल,
इसके अलावा जो है वो डेली बेसिस पर हमारी जो परफॉर्मेंस जो मॉनिटरिंग है वो एक्सचेंज की तरफ होती रहती है। जो ऑडिट रिपोर्ट्स होती हैं वो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के पास जमा होती हैं, एनुअल जमा होती हैं। जो डेली रिपोर्ट्स हैं एक्सचेंज की मॉनिटरिंग की, वो एक्सचेंज जो है वो अपनी तरफ से जो है वो रेगुलेटर्स की तरफ फॉरवर्ड करता है। उसके अंदर ब्रोकर वाइज जो परफॉर्मेंस है डेली बेसिस पे और उनकी जो पोजीशन है उसको इंटीमेट किया जाता है। एक्सचेंज जो है वो उसको जब पोजीशन को मॉनिटर करता है तो वो अपनी रेगुलेशन रिपोर्ट जो है वो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन को प्रोवाइड करता है। तो आई थिंक यहाँ पर दो तरह के रेगुलेटर हैं, एक एक्सचेंज और एक एपेक्स रेगुलेटर जिसके अंदर सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। सर प्री रिक्विजिट जो है, मतलब हर कोई देखें बैंक में भी जब कोई अकाउंट खोलता है तो बैंक वाले भी एक अपने क्लाइंट के बारे में मालूमात हासिल करते हैं, तो एक प्री रिक्विजिट इस बिजनेस में आने के लिए दोनों के लिए, मतलब मैनेज करने वाले भी आप जैसे लोग और हमारी तरह के लोग भी जो इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, क्या प्री रिक्विजिट दोनों के लिए हैं इसमें? देखें जो इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं उनका तो जाहिर है उनका एक लीगल स्टेटस जो है उनका रजिस्टर्ड स्टेटस इस मुल्क का सिटीज़न होना या उनका जो है वो एक सर्टेन एज का अप्रोच करना, 18 साल से बड़े इन्वेस्टर जो हैं जब उनका NIC नंबर निकल आता है तो वो रजिस्टर हो सकते हैं एक्सचेंजेस पर ट्रेड करने के लिए। तो इन्वेस्टर को तो जो है वो एज की प्री रिक्विजिट है और फिर एक सर्टेन मिनिमम इन्वेस्टमेंट है और फिर बोनाफाइड सिटीजन ऑफ दिस कंट्री, नॉट नेसेसरली शनाख्ती कार्ड होल्डर हूं मैं, नहीं नॉट नेसेसरली इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स भी जो है वो मार्केट के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं जिसके अंदर जाहिर है उनके रजिस्टर्ड स्टेटस जो है वो मर्केंटाइल एक्सचेंज को सबमिट होता है और फिर उनका एग्जिस्टिंग स्टेटस जब सिस्टम के अंदर डाला जाता है तो उसका अप्रूवल उस सूरत में आता है जब नादरा वेरिफिकेशन उसी स्टेटस की जो है वो हो जाती है और फिर इन्वेस्टर का जो है वो अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स और फिर उसके बाद उसकी जो फैमिली डिटेल्स हैं वो सारी ऑप्टेन होती हैं और फिर वो भी जो है सिस्टम के अंदर जो है वो एनरूट होती हैं, इसको रिकॉर्ड के अंदर रखा जाता है और इसको चेक किया जाता है कि वो आया जो है वो रजिस्टर्ड इसी नाम से जो है वो दूसरी एंटिटीज़ ने उसको एक्सेप्ट किया है। तो ये तो प्री रिक्विजिट उस इन्वेस्टर का है जो इस मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहता है। जहाँ तक ब्रोकर का ताल्लुक है तो सर्टनली उस ब्रोकर के पास एक्सपीरियंस के साथ एजुकेशन और फिर उसके स्टाफ, उसकी जो प्रोफाइल है, उसका जो स्ट्रक्चर है, मैनेजमेंट स्ट्रक्चर, वो सारा सबमिट होता है मर्केंटाइल एक्सचेंज को और फिर मर्केंटाइल एक्सचेंज उसको अप्रूवल देने से पहले जो है वो तमाम उसकी जो लीगल स्टेटस है, अगर प्राइवेट कंपनी है तो उसके तमाम रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स, मेमोरेंडम, आर्टिकल, इसके अलावा जो उसकी बैंक अकाउंट डिटेल्स हैं वो सारी जो है वो रजिस्टर्ड होती हैं सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के पास और उसकी जब असेसमेंट हो जाती है तो ब्रोकर अप्रूवल जो है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन प्रोवाइड करता है, प्रोवाइडेड जो मैनेजमेंट है उनके पास एक सफिशिएंट एक्सपीरियंस हो, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस हो एक बिजनेस रन करने का और एक रिस्क मैनेजमेंट का मैकेनिज्म मौजूद हो, रिस्क मैनेजर्स मौजूद हों, इसके अलावा उनका लीगल एडवाइज़र मौजूद हो, ऑडिटर मौजूद हो और उनकी रिपोर्ट्स क्लेरिफाई करें कि इस ब्रोकर ने जो है मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है इस बिज़नेस के अंदर करनी है और करके रखी हुई है और बैंक अकाउंट के अंदर वो पैसा मौजूद है। सर आप भी मार्जिन अमाउंट रखते हैं? मार्जिन अमाउंट सर्टनली अगर कोई इन्वेस्टमेंट करने लगता है, प्री ट्रेड मार्जिन जो है उसकी रिक्वायरमेंट है और फिर इस मार्केट के अंदर अगर फ्यूचर ट्रेड कर रहा है तो तकरीबन रेंज है 0.75% से 4% तक की जो इन्वेस्टर का प्री ट्रेड मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है और फिर उसके अलावा एक मार्जिन रिक्वायरमेंट ब्रोकर से भी होती है, वो भी रेंज करता है 0.75% से 4% तक, बेस्ड ऑन द कमोडिटी जो वो परचेज कर रहे हैं और सेल कर रहे हैं और फिर वो अगर गोल्ड सिल्वर में कर रहा होगा तो वो ज़्यादा होगी? जी हाँ, वो तकरीबन जो है 4% तक है और अगर कोई करेंसीज में कर रहा है तो वो 0.75% से स्टार्ट होता है। अच्छा, तो ये अगर कोई स्मॉल इन्वेस्टर आना चाहे तो उसको कितने मिनिमम मार्जिन से वो अकाउंट खोल सकता है आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए? देखिए वो तो हम फ्री में अकाउंट जो है वो तो जाहिर है उनका हम बेस्ड ऑन द इन्वेस्टर प्रोफाइल जो है अकाउंट तो जो है उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बट उसकी इन्वेस्टमेंट जो एक इक्विटी मार्केट में 10 रुपये से हो सकती है, हमारी मार्केट में तकरीबन 45 रुपये जो है कमोडिटी मार्केट के अंदर हो सकती है। अच्छा अच्छा, 45 रुपये अगर हो सकती है अभी। अच्छा, कोई स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन आप समझते हैं कि ज़्यादा बेहतरी आ सकती है दोनों एंड पर, अगर मैं बात करूं कि आप जैसे लोग भी और मेरी तरह के लोग भी, कि क्या स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन वाले इसमें कामयाब रह सकते हैं, सक्सेसफुल? देखिए इन्वेस्टर्स तो चले फिर भी कम है, जिसके पास पैसा हो वो आ गया, लेकिन आप जैसे लोग तो 100% यही काम कर रहे हैं, आपके तो सुबह से शाम यही हो रही है,
तो कोई स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन, जैसे इंश्योरेंस के लिए कहते हैं कि एक्चुअरियल साइंस बहुत कामयाब चीज़ है, बैंकिंग कामयाब चीज़ है, तो इसी तरह से हम आजकल तो हॉस्पिटल में एडमिनिस्ट्रेशन भी है, होटल मैनेजमेंट भी है, तो ये कमोडिटी मार्केट की ट्रेनिंग के लिए कोई ऐसी स्पेसिफिक एजुकेशन आप समझते हैं कि अगर हो तो बहुत अच्छा कामयाब हो सकता है? देखिए, मैं खुद एक सर्टिफाइड जो है वो ब्रोकर हूँ, कमोडिटी ब्रोकर, और यू नो जी यही मैं मालूम करना चाहता हूँ, तो मैं सर्टिफाइड स्टॉक ब्रोकर अगर इस वक्त यू नो मौजूद हूँ, ये इंस्टीट्यूट ऑफ कैपिटल मार्केट्स है जो असेसमेंट जो है वो लेता है, और एक्सपीरियंस की बेसिस पर जो है ये सर्टिफिकेशन मुख्तलिफ एग्जामिनेशन के बाद जो है, इसके अलावा मैं भी खुद एक CFA इंस्टीट्यूट का मेम्बर हूँ और चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो आई बिलीव कि मेरे जो स्टाफ है जो इस वक्त एंगेज है, रिसर्च भी प्रोवाइड करता है, और सर्टनली वो रिसर्च जब प्रोवाइड करता है तो उसका एक प्रोफाइल, एक बैकग्राउंड जो है वो प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन से लिंक जो है, जो एथिक्स के प्रिंसिपल्स को जो है वो प्रमोट करे, और जो यू नो बेसिक फाइनेंशियल जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं ऐसे बिजनेस के अंदर आने के लिए और गाइडेंस के लिए, एडवाइजरी के लिए, वो हम इंश्योर करते हैं कि हम जो है वो एक सर्टिफिकेशन को एक्सेप्ट करें और वो सर्टिफिकेशन जो है ग्लोबली रिकग्नाइज हो, और फिर उसके जो स्टूडेंट्स हैं या उसके जो एफिलिएट्स हैं या उसके जो मेंबर्स हैं उन फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के, वो हमारे पास जो है वो यू नो ट्रेड करते हैं, और ट्रेडर सर्टनली उसकी भी इस वक्त लीगली रिक्वायरमेंट है कि वो ICM क्वालिफाइड हो, और फिर जाहिर है वो अगर क्वालिफिकेशन लेता है तो उसके लिए उसको तकरीबन 10 से 12 एग्ज़ाम जो हैं वो इंस्टीट्यूट ऑफ कैपिटल मार्केट्स ऑफ पाकिस्तान जो है वो पास करने होते हैं, और फिर ये ICM बेसिकली इसके जो प्रोफाइल है वो कैपिटल मार्केट के अंदर स्टॉक एक्सचेंज की जो डिग्नेटरीज हैं और इसके अलावा कमोडिटी एक्सचेंज की जो डिग्नेटरीज हैं वो इसके बोर्ड को जो है वो के अंदर जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं, और फिर इसकी जो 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 इसके जो एकेडमिक रिक्वायरमेंट्स हैं उसको अप्रूव करते हैं। सर, अगर हम इसको इस तरह से देखा जाए, कौमी खजाने में कितना पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन होता है आपके इस सेक्टर से? देखिए, ये तो जो सेक्टर है ये ट्रेड का सेक्टर है, और सर्टनली हमारा जो कॉर्पोरेट अर्निंग्स हैं वो सर्टनली वो उस पर कोई तकरीबन 35% एज अ प्राइवेट कंपनी जो है वो टैक्सेशन का निज़ाम है, और फिर अगर ऐसे टैक्सेशन निज़ाम जो है वो प्राइवेट कंपनीज पर होता है तो उनका जो भी प्रॉफिट होता है वो गवर्नमेंट की किटी में जाता है, और फिर इसके अलावा जो हमारी टोटल प्रॉफिट ऑफ योर्स 35% गोज़ टू नेशनल किटी। एग्जैक्टली, तो वो प्राइवेट कंपनी तो 33% जाता है, और फिर उसके बाद जो है वो इसके अलावा जो इन्वेस्टर जो कैपिटल गेन अगर कोई इन्वेस्टर को होता है तो वो 5% जो है कैपिटल गेन जो है वो का टैक्स जो है इस मार्केट पर इस वक्त लागू है अगर उसको कैपिटल गेन होता है। दूसरी बात ये है कि एज अ बिजनेस एंटिटी 1% टर्नओवर टैक्स जो है गवर्नमेंट की लेवी जो है वो बनती है, और फिर जाहिर है वो एक 1% ऑफ टर्नओवर जो है वो एक अलग वैल्यू जो है गवर्नमेंट को जाती है। इसके अलावा इस बिजनेस पर सेल्स टैक्स जो है वो भी लागू है, तकरीबन सिंस सेल्स टैक्स 14% इस वक्त, 13% जो है इस वक्त हमें गवर्नमेंट की किटी के अंदर प्रोविंशियल टैक्स देना है, और फिर ये जो रेंज थी तकरीबन 17% से गिर के ये 13% पर अब जो है वो आ गई है, तो ये एक ऐसी कंट्रीब्यूशन है जो प्रोविंशियल कंट्रीब्यूशन भी है, फेडरल कंट्रीब्यूशन भी है, टैक्सेस जो इनकम टैक्स की बेसिस पर जो है वो गवर्नमेंट को प्रोवाइड की जाती है, और फिर कैपिटल गेन टैक्स एज अ सेपरेट यू नो ब्लॉक ऑफ इनकम जो है वो भी वेरी करता रहता है, वो टैक्स देते हैं, तो मुख्तलिफ तरीकों से जो है ये एक्सचेंज के मेंबर्स और एक्सचेंज खुद भी जो है वो गवर्नमेंट की किटी में जो है वो फंड करता है। गवर्नमेंट उसकी यू नो एवज में हमें सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन की रेगुलेशन की रेगुलेटरी ओवरसाइट जो है गवर्नमेंट ने हमें प्रोवाइड की है। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन जो है वो जाहिर है दोनों पार्टीज को फैसिलिटेट करता है, इन्वेस्टर को भी फैसिलिटेट करता है और ब्रोकर को भी फैसिलिटेट करता है, और फिर सर्टनली वो SEC की फ़ी जो है वो हमारा जो ट्रेड है कि जो कमीशन होती है उसके अंदर एक पोर्शन SEC का जो है उस कमीशन का 10% जो है वो SEC की तरफ भी जो है वो जाता है। हम इस तरह से कंट्रीब्यूट सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी करते हैं जो डायरेक्टली गवर्नमेंट की किटी में नहीं जाता बट रेगुलेटर को जाता है। रेगुलेटर का, तो ओवरऑल आप क्या समझते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली क्या कितना कंट्रीब्यूशन होगा नेशनल GDP में? देखिए, नेशनल GDP के अंदर जो कंट्रीब्यूशन इस एक्सचेंज का है वो तकरीबन एक दिन का जो है एवरेज ट्रेड तकरीबन 8 बिलियन रुपीज़ का जो है वो मैक्सिमम साइड पर इस एक्सचेंज में चला जाता है। मिनिमम 4 से 5 बिलियन का जो है कारोबार डेली बेसिस पे जो है जाता है, और जिसका ज़ाहिर है हमारा तकरीबन 30% मार्केट शेयर आरिफ हबीब कमोडिटी का उसके अंदर होता है। तो हमारा जो है वो GDP तो नहीं बोल सकते बट डेली ट्रेड के अंदर जो कंट्रीब्यूशन है तकरीबन वो जो है 700 से 800 मिलियन रुपये का जो है वो डेली बेसिस पर ट्रेड कंट्रीब्यूशन होता है।
ٹریڈ کنٹریبیوشن ہوتا ہے. اچھا سر یہ مجھے بتائیے کہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ اب ایک چیز سمجھنے کے لیے کہ 2016 گزر گیا, لاسٹ یہی سال گزرا ہے, تو 2016 میں اگر ہم اس کا بیہیویئر دیکھنا چاہیں تو کس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ کموڈٹی مارکیٹ کا کیسا بیہیویئر ہے سال بھر, کہ کتنا ولیٹائل رہا یہ؟ دیکھیں ولیٹلیٹی تو کچھ اس طرح سے ہے کہ اگر ہم جنوری 2016 کے اندر دیکھیں تو جو آئل پرائسز تھیں وہ تقریباً $27 کے قریب قریب آ گئی تھیں, اور پھر اس کے بعد جولائی کے مہینے تک یہ ڈبل ہو چکی تھیں, $54-$52 یو نو 2016 کے اندر. پھر اس کے بعد جو اس ایکسچینج کے اندر کوئی مور دین 2 trillion کا جو ہے وہ کام روپے میں جو ہے وہ پورے سال کے اندر ہوا, جس کے اندر کرنسیز کا ٹریڈ بھی اور ظاہر کموڈٹی ٹریڈ کا بھی جو ہے وہ کنٹریبیوشن رہا. پھر اس کے بعد اس یو نو ایکسچینج کے اندر ایسے فارمرز جو کہ فزیکل اپنی یو نو جو پروڈیوس ہے اس کو جب سیل کرنے نکلے اور اس کو ظاہر انسٹیٹیوشن نے پرچیز کیا, تو وہ جو پروڈیوس ہے تقریباً 1.5 billion روپیز کی پروڈیوس جو ہے وہ اس مارکیٹ کے اندر پورے سال کے اندر ٹریڈ ہوئی, تو پھر ظاہر ہے اس کا کنٹریبیوشن ٹوورڈز دا سسٹم یا ٹورڈز دی اکانومی کچھ فزیکل ٹریڈ کے اندر بھی رہا. اور پھر اس کے علاوہ کوئی 2 trillion روپیز کا جو بزنس ہے جو پورے سال کے اندر اس ایکسچینج نے کیا وہ ایک ظاہر ریکارڈ تھا, اور اس کے اندر جو ہے وہ سرٹنلی کچھ کموڈیٹیز جو ہیں وہ اس کے اندر انٹروڈیوس بھی ہوئی پچھلے سال, جس کے اندر کچھ کرنسیز بھی انٹروڈیوس ہوئیں, اور پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ برینڈ کروڈ بھی جو ہے 2016 کے اندر انٹروڈیوس ہوا. سر یہ اگر ہم دیکھیں میکرو انوائرمنٹل فیکٹرز میں, اگر ہم پولیٹیکل سیکٹر پر نظر ڈالیں تو یہ امریکہ کے الیکشنز, برطانیہ کا یورپین یونین سے اخراج, اور پھر یہ جو سچویشن اراؤنڈ اس جو ہے ہماری, تو ان کو دیکھتے ہوئے کموڈٹی مارکیٹ میں کیا فرق پڑا ہے پاکستان کی؟ دیکھیے پاکستان کی جو کموڈٹی ایکسچینج ہے وہ ایکسچینج جو ہے وہ تمام دنیا کی ایکسچینجز ہیں, اس کے اندر اس کا جو ہے وہ ان کی جو پرفارمنس ہے اس کے اندر ان کا جو پاکستان ایکسچینج ہے اس کی جو ٹریڈ ویلیوز ہیں اس سے ڈٹرمن ہوتی ہیں. تو ظاہر ہے شکاگو مرکنٹائل ایکسچینج کے اندر یا نیو یارک مرکنٹائل ایکسچینج کے اندر جو ریٹس اس وقت فیوچر کموڈٹیز کے جو چلتے ہیں وہی ریٹ جو ہیں پاکستان اکانومی کے اندر چلتے ہیں. تو ایک ایسی اپرچونیٹی ہے جہاں لوکل انویسٹرز کو اپرچونیٹی ملتی ہے کہ لوگ انٹرنیشنل پرائسز کو جو ہے وہ ٹریڈ کر سکیں. انویسٹرز جب ٹریڈ کرتے ہیں تو سرٹنلی اس کے اندر انویسٹرز کا بھی بینیفٹ ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ اکانومی کا بھی بینیفٹ ہے. تو اس میں ظاہر ایکسچینجز ہوتی ہیں, اس کے اندر ممبرس کا بھی کنٹریبیوشن ٹورڈز دی ایکسچیکر بھی ہوتا ہے, اور پھر ٹریڈ جب ہوتی ہے تو فارن انویسٹرز بھی جو ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں لوکل مارکیٹ کے اندر. سر کوئی یارڈ اسٹک ہے اس طرح سے کہ میجرمنٹ ہو سکے کہ یہ پرفارمنس آف بروکریج ہاؤسز, کہ وہ کون سے یارڈ اسٹکس ہوں گے, کہ نمبر آف ٹرانزیکشنز پر ہوگا یا اینول ٹرن اوور پہ ہوگا, کس طریقے سے ہم ایک جانچ سکتے ہیں کہ یہ کمپنی ٹھیک ہے, آپ کی کمپنی ہے, نمبر ون ہے, نمبر ٹو بھی کوئی ہوگی, تو کوئی یارڈ اسٹک کیا ہے آپ لوگوں کے پاس ایک بروکریج ہاؤس کے پرفارمنس کو میجر کرنے کا؟ دیکھیے ایک تو یو آئی این ہے جو ایکسچینج کے پاس, یو آئی این رجسٹرڈ ہے تقریباً 12,000-12,500 ایکسچینج کے پاس یو آئی این ہے. تو یو آئی این کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اتنے انویسٹرز ایکسچینج کے پاس اس وقت ٹریڈ کے لیے رجسٹرڈ ہوئے ہیں, وہ تقریباً 4,500 رجسٹرڈ جو یو آئی اینز ہیں وہ عارف حبیب یو نو اس کے پاس ہیں. تو مطلب ایکسچینج کا تقریباً 35% اوور 30% جو ڈیٹا بیس ہے وہ کلائنٹس کی وہ عارف حبیب کے پاس ہے. تو یہ ایک یارڈ اسٹک ہے کہ جو نمبر آف انویسٹرز جو ہیں وہ کس ایکسچینج کس بروکر کے پاس جو ہیں اس وقت ٹریڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ یارڈ سے ڈیلی ٹریڈ کی ویلیو بھی ہے. اگر ڈیلی ٹریڈ کی ویلیو جو ہے وہ ایک یو نو ایکسچینج کا ایک ویلیو کا 20-30% جو ہے ایک پرٹیکولر بروکریج کو جاتا ہے, تو وہ ظاہر ہے اس کا ایک رول ایکسچینج کے اندر ڈیلی بیسس پہ ٹریڈ کا وہ بڑھ جاتا ہے. اور پھر ظاہر ہے یہ ڈیلی ٹریڈڈ ویلیو جو ہے وہ جو ایک بروکر ہے وہ اپنی ڈیلی ٹریڈڈ ویلیو کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے ایکسچینج سے, اور پھر اس کو کمپیئر کر سکتا ہے ایکسچینج کے ٹوٹل ویلیو سے. اچھا سر اگر ایک میجر کرنا چاہے, کوئی کمپیئر کرنا چاہے کہ اسٹاک ایکسچینج میں سے اسٹاک مارکیٹ میں انٹر ہو یا نہیں تو کموڈٹی مارکیٹ میں, تو ان دونوں کا کمپیریزن کس طرح سے کر سکتے ہیں, کون سا سیکٹر زیادہ جس نے ریٹرنز دیے ہیں لوگوں کو, انویسٹرز کو؟ دیکھیں ایونچولی جو پرائسز ہوتی ہیں کموڈٹیز کی وہ پرائسز جو ہیں وہ اسٹاک کی پرائسز کے اندر ریفلیکٹ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل اگر گولڈ کا نہیں اور اگر ہم صرف آئل کی پرائسز دیکھیں جو $27 کے قریب قریب آ گئی تھی, اس کے بعد جو 2016 جنوری کے اندر وہ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آئل پرائسز کے آئل جو بیس اسٹاکس تھے اسٹاک ایکسچینج کے اندر اس کے اندر ایک کریش سا جو ہے وہ دیکھا گیا. تو یہ
जो मार्केट है ये प्री एम्प्ट करती है, और जाहिर है यहाँ जो कमोडिटी प्राइसेस होते हैं वो इवेंचुअली जो है वो कॉर्पोरेट रिजल्ट्स के अंदर उसका ट्रांसलेशन होता है ऑयल सेक्टर के अंदर. तो वी कैन सेफली से कि ये एक्सचेंज जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा एफिशिएंट होता है, कि यहाँ पर जो प्राइसेस हैं वो पहले जो है वो जो कोट होती हैं उसकी बेसिस पे कॉर्पोरेट अर्निंग्स जो हैं वो 4-6 महीने के बाद जब आपको नज़र आती हैं तो वो आपको उसका रिफ्लेक्शन जो है वो नज़र आता है. तो ये इंटरलिंक इस तरह से भी हैं कि ज़ाहिर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज को ओन करता है, और फिर उसके बाद जो है वो ये इनके जो प्रोडक्ट्स हैं मोर लेस या टीम्स हैं वो मिलजुल कर जो हैं वो प्रोडक्ट के लॉन्च के अंदर जो है वो कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं, और फिर एक यू नो मिक्स थी एक मार्केटिंग प्रोफाइल जो है इन प्रोडक्ट्स का होता है जिसके अंदर इन्वेस्टर्स जो हैं इंटरलिंक्ड होते हैं, एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज की तरफ वो आते हैं. अगर उनको जल्दी यू नो बेनिफिट लेना होता है एक सर्टन प्राइसिंग मैकेनिज्म का, कहीं प्राइसेस डिप हो जाती हैं या कहीं बढ़ जाती हैं तो वो पहले मर्केंटाइल की तरफ आ जाते हैं, और फिर उसके बाद उसी का रिफ्लेक्शन जो है वो स्टॉक प्राइसेस के अंदर जो है हमें नेक्स्ट क्वार्टर्स के अंदर जो है रिजल्ट्स के फॉर्म में नज़र आ रहा होता है. अच्छा सर, ये एक इस टर्नओवर को बढ़ाने के लिए अपेरेंटली इट सीम्स क्वाइट डिसेंट प्रोफेशन एंड डिसेंट टाइप ऑफ वर्क दैट कैन बी कैरिड आउट. तो हम इसमें हमारे पास एक बहुत बड़ा सरमाया है ओवरसीज पाकिस्तानीज की शक्ल में, तो हाउ कैन वी मेक इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ ओवरसीज ब्रदर्स के इस लाइन में आएँ और इन्वेस्ट करें, तो उस तरह से इनफ्लो में भी हमारा इजाफा होगा रेवेन्यू के, और फिर ये बिजनेस के टर्नओवर भी बढ़ सकता है इस तरह से. तो कोई इस तरह का प्लान आपके जहन में है या कोई काम किया है तो उसका क्या नतीजा निकला? देखिए आई थिंक कि कुछ हद तक तो जो है वो हमारे डोनाल्ड ट्रंप के भी जो है वो हमारी तरफ यू नो झुका हो गया समझ लिया. जी बिल्कुल, तो वो कुछ ऑटोमेटेड जो है वो कंट्रीब्यूशन भी है यू नो इंटरनेशनल गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तानी इसी को तो कहते हैं ना सर ब्लेसिंग्स इन डिसगाइज. एग्जैक्टली, तो वो फिर जो है वो रेमिटेंसेस पाकिस्तान की अगर देखें आप रिकॉर्ड हाई की तरफ हैं. कुछ ऐसी इकोनॉमीज हैं जो पाकिस्तानी के वीज़ा बैन या फिर उनके उनको पाकिस्तान का रुख दोबारा से दिखा रही हैं, तो बहुत सारे जो पाकिस्तानीज हैं वो अक्रॉस द ग्लोब जो है वो पाकिस्तान का रुख दोबारा कर रहे हैं. स्पेशली मिडल ईस्ट के अंदर भी हमने देखा है कि काफ़ी ज़्यादा जो पाकिस्तानीज हैं वो पाकिस्तान का रुख कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए भी कर रहे हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए तो कर रहे हैं. तो वो बिल्कुल उनका जो रेजिडेंट स्टेटस है वो हमें अपेरेंटली नज़र आ रहा है. और फिर कुछ ऐसे पाकिस्तानीज जो ओवरसीज़ हैं जो यू नो फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर नॉर्थ अमेरिका की तरफ हैं वो भी ज़ाहिर है वो प्रेफर करेंगे पाकिस्तान का रुख वो करें इवेंचुअली. तो फिर हमें लीगल जो हमारा लॉ एंड ऑर्डर का सिस्टम है या सिक्योरिटी सिचुएशन है उसको बेहतर अगर वो हम कर लें तो वो फिर जो पैसा जो है वो हो सकता है हमारे किसी कॉम्पिटिटर इकोनॉमी या मिडल ईस्ट के अंदर जो पैसा जा रहा है वो पैसा हमारे पास आ निकले. तो आई थिंक इसके अंदर रोल जो कमोडिटी मार्केट्स की एफिशिएंसी का एक रहेगा, बट सर्टनली यहाँ पर जो प्राइसेस रिफ्लेक्ट होती है वो ग्लोबल मार्केट का रिफ्लेक्शन है. तो प्राइसेस तो जो हैं वो एफिशिएंट है, मार्केट भी एफिशिएंट है, ट्रेड भी जो है वो ऐसा होता है जो ट्रेड जो है ग्लोबल मार्केट में ही वो वैसा ट्रेड होता है. तो आई थिंक के और फिर जाहिर प्रोडक्ट्स भी हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अब इसको चाइना का भी जो रोल है और चाइना ने जो स्टेक्स लिए हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में वो चीज़ रिफ्लेक्ट करती है कि जो चाइनीज़ इन्वेस्टर्स हैं वो इवेंचुअली हमें फॉरेन इन्वेस्टर्स को लोकल मार्केट के अंदर लेकर आएंगे. और फिर इसके अलावा जो ग्लोबल पॉलिसीज़ हैं जो स्पेक्ट्रम है पूरी दुनिया के अंदर इन्वेस्टमेंट का उसमें पाकिस्तान के रुख पाकिस्तानीज तो जो है वो करेंगे. सर ये तो एक हमारे पास तो एक कुदरत की तरफ से इनाम कह लें आपके, हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट का इनफ्लो का एकदम से बहुत बड़ा ज़रिया जो पैदा हुआ है, जाहिर है सीपैक के बगैर तो कोई कारोबारी बातचीत मुकम्मल नहीं होती. तो और फिर ये जो चाइना का 40% टेक ओवर है स्टॉक मार्केट का, तो आप नहीं समझते कि इनफ्लो हमारा काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा इसकी वजह से? देखिए बिल्कुल, ये तो अभी इस वक्त हमने इमर्जिंग मार्केट का भी जो हमारा स्टेटस मिला है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को, इसके बाद जो है वो ट्रिलियंस ऑफ यू नो डॉलर्स की जो इमर्जिंग मार्केट के फंड्स हैं पूरी दुनिया के वो पाकिस्तान का रुख कर सकते हैं. और सीपैक एक सिल्वर लाइनिंग है जिसके बाद अगर ये इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान का रुख कर रही है और जो पाकिस्तान को इस वक्त मसाइल हैं यू नो लोन रीपेमेंट के, वो मसाइल भी जो है मोर लेस इस सीपैक जो है वो हल करने निकला है. इंफ्रास्ट्रक्चर या जो डेवलपमेंट यू नो एक्सपेंडिचर्स हैं गवर्नमेंट के वो बढ़ गए हैं, एम्प्लॉयमेंट लेवल पाकिस्तान के अंदर बेहतर हो रहे हैं, एजुकेशन लेवल बेहतर हो रहे हैं. तो बेहतरी के अंदर जो है वो रोल आई बिलीव कि वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट का है जिसके अंदर सीपैक का एक बहुत बड़ा रोल है. और फिर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट इमर्जिंग मार्केट स्टेटस के बाद जो हमारी जो
एक्सचेंज के अंदर रुक करेगी, उसका एक अच्छा रोल पाकिस्तान इकोनॉमी की डेवलपमेंट के लिए और एक्सचेंज रिजर्व्स जो पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं उनको बढ़ाने के लिए उसमें रोल रहेगा। बहुत शुक्रिया अहसन साहब, बहुत शुक्रिया, बड़ी मुफीद मालूम आपसे हासिल हुई और इंशाल्लाह वक्तन फ़क्तन हम आपको जहमत देते रहेंगे, आपसे मालूम हम शेयर करना चाहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा हमारे नाज़रीन की मालूम के लिए। थैंक यू। नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुन रहे थे जनाब अहसन मेहनती साहब की, आप चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं आर एफ हबीब सिक्योरिटीज़ के, और आपने इनसे जाना कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस तरीके से करना चाहिए और करने से पहले किन किन चीज़ों पर ध्यान देना ज़रूरी है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। आपसे गुजारिश है कि हमारे प्रोग्राम देखते रहिए, अपनी राय से आगाह करते रहिए और हमें इस बात से भी आगाह करते रहिए कि और किन मौजूदात पर आप गुफ्तगू चाहते हैं। आपके पास वेबसाइट अवेलेबल है, फेसबुक अवेलेबल है, ट्विटर और लाइव स्ट्रीमिंग के ज़रिए आप हमारे प्रोग्राम देख सकते हैं। प्रोग्राम देखते रहिए, हमसे राबते में रहिए। आज हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आपसे इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।